अब इमेजिन करो एलिफेंट जब करता है तो कैसे होता है। मजाक। एलिफेंट, बेबी एलिफेंट जब पहली बार छींकता है तो उसके मम्मी पापा यहाँ वहाँ से आ जाते हैं और कहने लगते हैं ठंडा पानी से मत खेला कर, आइसक्रीम मत खाया कर, फिर भी मेरी बात नहीं सुनता। थर गया एलिफेंट कहीं का। अरे क्या हुआ, हमारे एलिफेंट बच्चों का डांट क्यों रही हो बेटा, क्या हुआ है तुम्हें? अरे अंकल जी, ये तो हमारे साथ ही नहाता है पानी में, और सारी लड़कियां भी होती है, हमारे एलिफेंट बाबू भी होती है। एलिफेंट बाबू Yeah, he's a motherfucker dragon.